अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन शाशलिक बाइट। तो चलिए हम रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने चिकन को क्यूब्स में कट कर लिया है। इसके अंदर मैं डालूंगी एक एग, 2 टेबलस्पून सॉल्ट, ब्लैक पेपर, इसके साथ विनेगर, सोया सॉस और चिली सॉस को डालकर वाइट फ्लोर 3 टेबलस्पून डालकर इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको मैं 15 मिनट के लिए जो है वो कवर करके रख दूँगी ताकि ये मैरिनेट हो जाए अच्छे तरीके से। अब एक पैन में ऑयल को गर्म कर लेंगे और इसको लाइट गोल्डन ब्राउन के लिए फ्राई कर लेंगे। वेजिटेबल्स को मैंने कट कर लिया है। अनियन है, कैप्सिकम है, टमाटो है और लेमन है। इसको ब्लैक पेपर, विनेगर और सोया सॉस के अंदर सॉल्ट डाल के थोड़ा सा सौते कर लूँगी। अब बाइट्स बनाने के लिए मैंने टूथपिक के अंदर इसके लेयरिंग लगा दी है। लेयरिंग लगाकर आप इसको डिश आउट कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।